तो हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। ये जो कार है ये हुंडई की एवन कार है और ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो जैसा कि देख सकते हैं आप लोग, नो ट्रबल कोट है अभी। और जैसे ही हम इसमें क्रैंक करते हैं तो इसमें P0 335 क्रैंक सॉफ्ट पोजीशन सेंसर है सर्किट, इसका कोड आ जा रहा है। तो मैकेनिक लोगों ने इसका सेंसर न्यू डाल दिया हुआ है, तब भी ये गाड़ी में यही कंडीशन है। तो अभी देखते हैं, इसका हम सप्लाई चेक करते हैं। तो ये है इसका कपलर और इसमें सप्लाई चेक करते हैं अपन। एक ये वाली तार ग्राउंड में पकड़ो। तो इसमें एक में 12 वोल्ट आएगा और एक में 5 वोल्ट आएगा और एक में ग्राउंड आएगा। तो इसका वोल्टेज अपन चेक करते हैं। पास में लिखो मल्टीमीटर दिखाओ। और पास में कपलर में दिखा, कपलर ये वाले कपलर के पास में। तो जैसा कि देख सकते हैं, इसमें जो रेड कलर का वायर है उसमें 12 वोल्ट आ रहा है और इसमें जो ये येलो कलर का वायर है, पीला कलर का, उसमें 5 वोल्ट आ रहा है। और ये जो एक वायर है इसमें ग्राउंड आना चाहिए। अभी ग्राउंड चेक करते हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं, अभी ये बीप का साउंड नहीं कर रहा है, इसमें ग्राउंड नहीं आ रहा है। तो हमने इसका वायरिंग जो है चेक कर लिया है और जो इसका वायरिंग है वो ECM तक सही है। और